टुडे आई विल डिस्कस अबाउट द एब्नॉर्मल हार्ट साउंड्स। ठीक है, एब्नॉर्मल हार्ट साउंड्स को तो हम मरमर भी कहते हैं। ठीक है, तो ये जो मरमर है टू विस्कुलर साउंड्स, जिसको साउंड्स भी कहते हैं, ब्लोइंग और रुशिंग साउंड। ठीक है, इसके सेकंड टाइप है ब्रूड साउंड। विस्कुलर साउंड या ब्रूड साउंड किसको कहते हैं? व्हेन फॉल्टी ब्लड फ्लोज थ्रू द आर्टरी दैट इंडिकेट्स ब्लॉकेट और ब्लॉकेज या लीकेज ऑफ आर्टरी। तो समझ आइए कि जब फॉल्टी ब्लड जो है वो आर्टरी से फ्लो करेगा तो कौन सी साउंड प्रोड्यूस होगी? डेट इज़ कॉल्ड ब्रूड साउंड। सही है, जो लीकेज को और ब्लॉकेज, पार्शियल ब्लॉकेज को शो करें। एंड द सेकंड वन इज फ्लोइंग और विशिंग साउंड। विशिंग साउंड कब प्रोड्यूस होगी? व्हेन faulty blood flows through the valves of heart। ठीक है, as you know very well about the valves of heart, mitral aortic valve, ठीक है, pulmonary valve हो गया, tricuspid valve हो गया। I hope you like this video. Like, share and comment please.